मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि भाई गाय लाने के पहले दिन मेरे साथ ऐसा होगा। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 8वां दिन। कल शाम को मैंने गाय वाले भाई को कॉल कर दिया था कि भाई गाय का दूध आप मत निकालना, क्योंकि गाय लेने हम आ रहे हैं और दूध मैं आकर खुद निकालूंगा। सुबह 5 बजे उठकर चले गए थे गाय लेने के लिए। गाय का दूध हमने जब निकाला तो गाय ने उतना ही दूध दिया जितना ओनर ने बताया था। पेमेंट करके हमने गाड़ी बुला ली। गाड़ी में गाय के साथ साथ भूसा और फीड भी लोड कर दी। अब टेंशन ये थी कि भाई गाय को चढ़ाई पर कैसे चढ़ाएंगे, क्योंकि ये गाय कभी ज्यादा चली ही नहीं। और जहाँ हमने गाय को रखना है वो रोड से दूर है और वो भी चढ़ाई पर।